एक दिन वो जीव इस संसार को छोड़कर चला जाता है। तो ये जो आना और जाना, आने का मकसद क्या है और यहां से जाने का मकसद क्या है? आखिर आना है तो क्यों आना है, क्यों आए हैं, आने का मतलब क्या है? अगर आए हैं तो फिर जाने की क्या जरूरत है? फिर हम जा क्यों रहे हैं? तो जाना और आना, इस संसार का मृतलोक है ये, जहां हम आप रहते हैं। मृतलोक का मतलब आप समझते ही हैं, जहां मौत निश्चित है। यहां बड़े बड़े लुकमान हकीम जैसे जन्मे हैं, लेकिन उनके पास हर चीज की दवाई थी, लेकिन मौत की कोई दवाई नहीं है। आपने श्री रामचरितमानस के अंदर आपने रामायण पढ़ी है, और वो रामायण का वो भी देखा है सब कि कैसे कैसी रामायण में हुआ है। लेकिन जरा विचार करें कि जब लक्ष्मण को शक्ति लगी थी तो सुसैन बैर लंका से हनुमान जी के द्वारा उठाया गया उनको, और उन्होंने कहा कि इसकी क्या दवाई है। उन्होंने कहा एक दवाई है जो संजीवनी बूटी है, वो पर्वत के पास है। हनुमान जी के द्वारा उस जड़ी बूटी को लाया गया और लक्ष्मण को खिलाई गई। यानी उसके वो इतना बड़ा वैद्य होने के बाद भी क्या अपने आप को बचा पाया? यहाँ सिकंदर जैसे बादशाह जिन्होंने, जिनके राज्य में कभी सूर्य अस्त नहीं हुआ, उन्होंने अपने जीवन में ये विचार किया कि मैं इतना बड़ा राजा हूं, मेरे पास इतनी दौलत है, मेरे पास इतना खजाना है, इतनी फौज है, इतनी मेरे पास सब कुछ है, लेकिन कोई ऐसी दवाई मिल जाए कि मैं ना मरूं। और सारी दुनिया में घूमने लगे हो, घोड़े पर सवार होकर घने जंगल में निकल जाते हैं। सिकंदर बादशाह, प्रभु की लीला घूमती है और प्यास लगती है उसको, तो वो जंगल में घोड़े से उतरता है, देखता है सामने एक झरना बह रहा है। उसने कहा क्यों ना पानी पी लूं। तलाश क्या है कि मैं ना मरूं, ऐसी कहीं से कोई जड़ी बूटी मिल जाए। और जैसे ही वो घोड़े से उतरा, सामने झरना बह रहा है, प्यास लगी है, तो झरने के पास लिखा हुआ है कि ये अमृत है, जो इसको पिएगा वो अमर हो जाएगा। सिकंदर बादशाह ने सोचा कि इसी की तो मुझे तलाश थी, अब मेरा मरना कभी होगा ही नहीं। और वो उतरता है और अंजलि में भर के पीने का प्रयास करता है, तो ऊपर से एक आवाज आती है कि ए मूर्ख, तू क्या कर रहा है? राजा है, आखिर बादशाह है, कोई मूर्ख कहे? उसने तुरंत ऊपर नजर डाली और ऊपर देखा तो कौवा बैठा हुआ है, और कौवा मनुष्य की आवाज में बोल रहा है कि ए मूर्ख, तू ये क्या कर रहा है? बादशाह कहता है कि मैं कैसे मूर्ख हूं, मैंने कौन सी मूर्खता की है? कह ले मूर्खता की नहीं है, मूर्खता करने जा रहे हैं। जो मूर्खता आप करने जा रहे हो, मैंने भी ये मूर्खता की थी एक दिन। मेरे मन में भी यही ख्याल था कि मैं कभी ना मरूं, मुझे ऐसी कहीं से कोई जड़ी बूटी मिल जाए। मैंने यहां देखा कि ये अमृत है, मैं इसे पी के अमर हो जाऊंगा। मैंने इसका पान किया है, मैंने बहुत जमाना देखा है, बड़े युग देखे हैं मैंने, और मैंने मरने के लिए पहाड़ों में भी टक्कर मारी है, मैंने समुद्र में भी छलांग लगाई है, मैंने सूर्य में भी घुसने का प्रयास किया है, लेकिन मैं झरझर सा हो जाता हूं। लेकिन मैं शरीर नहीं छोड़ सकता, मर नहीं सकता, क्योंकि मैंने एक ये अमृत पान किया है। अब मेरा मन है कि मैं कोई चोला बदलूं, कहीं और चोले में जाऊं, कोई मुझे कहीं से कुछ दवाई मिल जाए। तो एक मूर्खता जो तू करने जा रहा है, ये एक दिन जैसे मैं पछता रहा हूं, एक दिन तू भी पछताएगा। तू इस शरीर को बदलना चाहेगा, लेकिन बदल नहीं पाएगा, क्योंकि यहाँ विधाता का नियम है, आए हैं सो जाएंगे राजा रंग फकीर, कोई सिंहासन चढ़ चले, कोई बांधे जात जंजीर, यहाँ रहना किसी को नहीं है।
जाना सभी को है, लेकिन जाने का तरीका क्या है, आखिर कहाँ जाना है और यहाँ किस लिए हमारा आप आए हैं। मेन बात यह है हमारा यहाँ आने का मकसद क्या है। अगर हम चाहें कि हम यही दाल रोटी खाने के लिए, घर मकान दुकान बनाने के लिए, बच्चे पैदा करने के लिए ही अगर संसार में आए हैं, बात कड़वी जरूर है, लेकिन माफ करना, ये तो सब चिड़िया घोंसला बनाती हैं और भी बहुत सारे जानवर हैं जिनकी बच्चे होते हैं, वो भी बच्चे पैदा करते हैं, वो भी अपना घोंसला बनाते हैं और अपने बच्चे को पालने के लिए वो भी कहीं ना कहीं से चुग्गा लेकर पाल ही देते हैं, उनके भी बच्चे पल जाते हैं। वही काम हम कर रहे हैं, तो हम में और उनमें आखिर फर्क क्या है। दोनों का जीवन तो एक जैसा ही है, फर्क केवल एक ही है, भई प्राप्त मानव देवरिया गोविंद मिलन की है तेरी वरिया, अवर काज तेरे किते ना काम, मिल साधु संगत भज केवल नाम। केवल प्रभु का भजन करने के लिए हमको ये सुंदर चोला मिला है। श्वास श्वास में राम भजबरता श्वास न को, और ना जाने श्वास का आवन हो ना हो। इसलिए जो श्वास है, जो हम यहाँ जीवन जी रहे हैं, इसमें प्रभु का जितना भजन हो जाएगा वो हमारे अपने लिए है। बाकी यहाँ सारी देह की व्यवस्था है, मकान बनाएंगे तो देह के लिए, परिवार बनाएंगे तो देह के लिए, और दौलत इकट्ठी करेंगे तो देह के लिए। जरा विचार करें आत्मा के लिए इसमें क्या है। आत्मा रोटी नहीं खाती, आत्मा इस शरीर में किराएदार है, एक दिन इस किराए के मकान को छोड़ना पड़ेगा। तो आइए सभी ये बात समझें कि हमारा आज ये अंतिम पड़ाव पर जो हमको विजय नाथ जी हमको एक संदेश दे रहे हैं कि आप को भी प्रभु के पास जाना है। इसलिए हरि नाम का सिमरन कर ले और